शाम को हमें टमाटर तोड़ने जाना था और बहुत ज़्यादा बारिश लगी हुई थी और ऐसे मौसम में हम बारिश में टमाटर नहीं तोड़ सकते थे और हम वेट कर रहे थे कि कब बारिश थमे और कब हम टमाटर तोड़ने जाएं। थोड़ी देर में मौसम साफ हुआ और हम चले जाते हैं टमाटर तोड़ने के लिए। मैं और पापा खेतों में पानी भर चुका था और टमाटर तोड़ने का काम शुरू कर देते हैं और पापा टमाटर लगाने का काम कर रहे थे। सही बताऊं, ऐसे मौसम में टमाटर तोड़ना एक बहुत ही मुश्किल भरा काम है। 7 बजे तक हमने टमाटर तोड़ लिए थे और मौसम भी बहुत अच्छा हुआ था। अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।